Namaste, sisters and brothers across the world. Welcome to this Path Parayan project that is being hosted by the Ayodhya Research Institute. This project was a brainchild of the Dharminis of Trinidad and Tobago. Dharminis is an informal network of women who are both practitioners of Dharma and teachers of Dharma. So these ladies decided to get together to recite Sundarkand during COVID-19 as a source of inspiration to both themselves and to others. The Path Parayan, the project grew and grew and grew, and eventually now we have joined the diaspora countries, the indentured diaspora countries. That means the countries like during British time, they had sent out workers from India to work on their colony, in their colonies across the world. And so today we have Trinidad, Guyana, Suriname, Mauritius, Fiji, South Africa, and even New York, where people from this first diaspora have gone now to live in New York, and they still carry our traditions in that part of the world. We also have India as the source of our culture, the source of our Dharma. And so India would also be doing, they would be doing day one to start off the Path Parayan. And every other day, we have another country performing. So I invite you to take your text with you, your Ramcharitmanas, sit with it, and join along with the countries that are reciting. Ramayan Satkotiya Para. Ramayan कितने रूपों में कहाँ कैसे विस्तारित है, अयोध्या शोध संस्थान से शोध करते हुए जो निष्कर्ष मिल रहे हैं वो अत्यंत आश्चर्यजनक हैं। कलिंग युद्ध के बाद पहली बार भारतीय संस्कृति का माइग्रेशन दूसरे देशों में हुआ। अगर आप भारत के नक्शे को ध्यान से देखें तो जो पूर्वी तट है हमारा, उड़ीसा, तमिल और आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, वहाँ से जो कला हमारी कलिंग युद्ध के बाद 200-300 ईस्वी पूर्व से जो विस्तार हुआ, तो साउथ ईस्ट एशिया में वो सारे कला रूप हमें मिलते हैं। ऐसी देश और दुनिया के अंदर बिखरी हुई उन सभी वस्तुओं का संकलन करने में सफल होगी और हम भारत की प्राचीन इस सांस्कृतिक विरासत को देश और दुनिया के सामने रखने के साथ साथ आने वाली पीढ़ी के सामने एक बहुत बड़ा प्रेरणा का केंद्र रखने में सफल होंगे। भारत के हर राज्य में, हर भाषा में रामेवा का आयोजन होता है और दुनिया के अंदर भी लगभग हर भाषा में, हर देश के अंदर रामलला का मंचन किसी न किसी रूप में होता है। राम सब जगह है, राम सबके, इसलिए राम भारत की अनेकता में एकता के सूत्र है। साथियों, दुनिया कितने ही देश राम के नाम का वंदन करते हैं, वहां के नागरिक खुद को श्री राम से जुड़ा हुआ मानते हैं। विश्व की सर्वाधिक मुस्लिम जनसंख्या जिस देश में है वो है इंडोनेशिया। वहां हमारे देश की तरह काकालीन रामायण, स्वर्णदीप रामायण, योगेश्वर रामायण जैसी कई अनूठी रामायण राम आज भी वहां पूजनीय है। कंबोडिया में रमकेर रामायण है, लाओ में तालाब तालाब रामायण है, मलेशिया में हिकायत शेरी राम, तो थाईलैंड में रामाकेन है। आपको ईरान और चीन में भी राम के प्रसंग
तथा राम कथाओं का विवरण है। Ramayana from the Fiji Islands is introduced by Dr. Mohit Prasad. Fiji was the last major sugar plantation colony to bring in indentured labor, a trade that had begun some 45 years earlier with the transportation of Indians to Mauritius in 1834. From the original Girimitias who came on board the Leonidas on May 14, 1879, to when the Sutlej 5 docked into Fiji waters on November 11, 1916, the total number of indentured migrants recorded had risen to 60,553. Indenture and its abuses in Fiji included rampant physical and sexual violence, psychological intimidation and bullying were rife, the imposing of penal sanctions contrary to the agreements, overtasking, lack of sanitary conditions in the housing lines, and a general lack of welfare, medical, and educational options completed the gauntlet of horrors for the Girimitias. Breaking free of the caste hierarchies from India, the Girimitias in Fiji began their own tradition, cultural forms, and religious practices from India. The traditions of village India that survived were basically derived from bhakti, the devotional songs, bhajans of composers like Kabir, Meera and Surdas. But more than anything else, it was Tulsi's Ramcharitmanas that began the revival of Hinduism in Fiji. Among the early Girimitias, the reciting, singing and enactment of the Ramayana was revived among the Hindu Indians of Fiji. This bound together a cultural community in the plantation environment of Fiji. The Ramayana as an epic text and as a religious text was combined to provide a sense of community among the Hindus in Fiji, beginning from the early Girimitias, provided a spiritual and communal bond that had been taken from them during the indenture hardships that they faced on the plantations. They began to see their own lives reflected in the Ramayana. Ram had been exiled for 14 years. They felt that their own Girimit periods of 5 years or 10 years were a form of exile, that they had, like Ram, been exiled for no fault of their own, that they had been taken away from their villages, from their settlements, far across the Kalapani, the black waters of the ocean, and placed under the inhumane clutches of indenture. Ram's triumphs reflected for them an achievement that was possible at the end of the indenture. It provided for them a particular moral outlook to lead to their salvation once the indenture had ended. During the indenture period, for the Girimitias in Fiji, there was little recourse or learning to be had from religious texts or any form of formal education. Formal education and the rise of a more structured form of religious discourse in Fiji only takes place after indenture was abolished in Fiji on 1st January 1920. The 1920s in Fiji was a period of revival and consolidation of the Hindu traditions from India. The advent of Indian missionaries brought in by both the Arya Samajis and the Sanatan groups led to a more codified form of learning and religious instructions. This included the readings from the Ramayana that had taken on a more organic form in Fiji, where the Ramayana is performed among groups that are very localized and based in terms of a settlement or based in terms of a suburb within an urban area and reflects the particular locality within which this circle or religious group known as mandalis are formed. The mandalis become an important part of the Hindu diaspora in Fiji. It provides for them a sense of community within the community. It provides for them a systemic way of readings from the Ramayana that are uniquely from the Fiji Islands. Hinduism in Fiji received a great boost with the arrival
of Ram Chand Sharma, a Hindu missionary under the Sanatan faith who arrived in Fiji in 1930. Sharma became a great advocate of the teachings from the Ramayana and the Sanatan faith in Fiji. In 1937, he wrote, and I quote, "The great Tulsi Ramayana delivers the medicine of immortality to the foreign-dwelling men and women, teaching the true lesson of constancy. The fruitful result of this hope-filled effort is that the singing and telling of the Ramayana every day, and especially at festivals, in religious places, and even in the homes of these Hindus, continues to today. Each year, in the month of Ashvin, beautiful performances of Ram Leela are seen in excellent brilliance, which makes manifest the existence of bhakti, devotion, produced by the Ramayana. The Ramayana is the fifth Veda in the colonies, teaching Hindu and doing good for people. God, who protects the eternal religion, Sanatan Dharma, with ordinary and extraordinary powers, knew that the descendants of simple devotees who spend lives in foreign countries in the indenture system, protecting Vedic rules against this environment would not only be hard but impossible. Thus, God transformed Tulsidas from unworthy to worthy and gave great power to him to put the essence of the four Vedas, 18 Puranas and 6 Shastras into his Ramayana. Today, it is a great blessing that the name and glory of Ram has spread from India across the seven seas. In India, even without this Ramayana, there would be people who know the sutras and simple people would be saved because the Vedic truths would still be known. But the foreign-dwelling simple ones trapped in evil work have no other religious protection. In foreign countries, the solution for the protection of Hinduism is the Ramayana." End of quote. The recordings of the readings of the Ramcharitmanas from the Fiji Islands that forms part of this global project reflects the popularity of Tulsidas's Ramcharitmanas and his Awadhi dialect, with which many of the Girimitias that came to Fiji were familiar. सुनि विहंग प्रतिबानी सहित विनय अनुराग पुलक गात लोचन सजल मन हर्ष अति काग श्रोता सुमित सलिल सुचि कथा रसिक हरिदास पाई उमाति गोपीमपी सज्जन करहि प्रकाश बोलो सियावर रामचंद्र की जय बोले काग भूषण बहोरी न भगनाथ पर प्रीत न थोरी सब बिरनाथ पूज तुम मेरे कृपा पात्र रघुनायक के रे तुम ही न संशय मोह न माया वो परनाथ कीन तुम गाया पठहु मोह मिस स्वघग पति तो ही रघुपति रीन बनाही मोही तुम निज मोह कही खग साई सो नहीं कछुआ चाचल गोसाई नारद भव विरंच सनकारी जे मुनि नायक आत्म बारी मोहन अंध कीन कही कही को जग काम चाओ न जेही रसना कही न कीन चौबोरा कही कर हृदय क्रोध नहीं दाहा पड़ोसियावर रामचंद्र की जय जानी तापर सुर कबीर कोविद गुणागार कही के लोभ विडम्बना कीन न संसार श्रीमद पक न कीन कही प्रभुता बधिर न काई मृगलोचन के नैन सर को लाग न जाय पड़ोसियावर रामचंद्र की जय गुण के प्रसन्न पात नहीं कही को न मान मद तजउ निवेही जो वन जोर कही जे नहीं मलकावा ममता कही कर जस न नसावा मच्छर काही कलंक न लावा काही न शोक समीर दुलावा चिंता सापिन को नहीं खाया को जग जाहि न व्यापी माया कीट मनोरथ दारु सरीरा जहि लाग गुण को असधीरा सुन सुवितर लोक ईस नातीनी कही के मतीने कत न बलीनी यह सब माया कर परिवारा प्रबल अमित न बरने पारा
शिव चंद्र आनंद जाहि दे राही अपर जीव के लेखे माही रोश्यावर रामचंद्र की जय। व्याप रहो संसार महु माया कटक प्रचंड सेनापति कामति भट दंभ कपट पाषंड सोदासी रघुवीर कहे समुझे मिथ्या सोपी छूट न राम कृपा बिनु नाथ कहूँ प्रतिरोप रोश्यावर रामचंद्र की जय। जो माया सब जगहि नचावा व्याप रहो संसार महु माया कटक प्रचंड सेनापति कामति भट दंभ कपट पाषंड सोदासी रघुवीर कहे समुझे मिथ्या सोपी छूट न राम कृपा बिनु नाथ कहूँ प्रतिरोप रोश्यावर रामचंद्र की जय। जो माया सब जगहि नचावा जासु तरस तासु जरित लगी काहू न पावा सोई प्रभु प्रभु विलास खज राजा नाच नटी वो सहित समाजा सोई सच्चिदान निखद रामा अज विज्ञान रूप बल धामा व्यापक व्याप अखंड अनंता अखिल अमोद शक्ति भगवंता अगुन अद्रव्य गिरा गोतीता सब दर्शी अनिबद्ध अजीता निर्मल निराकार निर्मोहा नित्य निरंजन सुख संदोहा प्रगट पार प्रभु सबूर वासी ब्रह्म निरीय बिरज अविनाशी या मोह कर कारण नाही रवि सन्मुख तम कहो की जाई रोश्यावर रामचंद्र की जय। भगत हेतु भगवान प्रभु राम धरो तनु भू किए चरित पावन परम प्राकृत नर अनुरूप जथानेक वेश धरी नृत करई नट कोई सोई सोई भाव देखावई आपन होई न सोई रोश्यावर रामचंद्र की जय। जय जय श्री राम। स्वागत साथ जियो कहो एहा मन कृ बचन राम पद नेहा सोई पावन सोई सुबल शरीरा जो तनु पाई भजे रघुवीरा राम विमुख नहीं विधि समझे ही कवि को बिना प्रसन्न सही ते ही राम भगत यही तन उर्जामी ताते मोई परम प्रिय स्वामी तजो न तन निज इच्छा मरना तई तन बिन वेद भजन नहीं बनना प्रथम मोही मोही बहुत विगोवा राम विमुख सुख कबो न सोवा नाना जन्म कर्म पुण्य नाना किए जोग तप तप मख दाना कमल जोन जन्म जय नाही मैं खगेश भ्रम भ्रम तक जग माही देखो कर सम कर्म गोसाई सुखी न भयो मैं की नाही सुधि मोहिनाथ जन्म बहु केरी शिव प्रसाद मति मोहिन घेरी रोश्यावर रामचंद्र की जय। प्रथम जन्म के चरित्र कहू सुन सुभिए गेश सुन प्रभु पद रचि उपजऊ जाते मिटई कलेश पूरब कल्प एक प्रभु जुग कल युग मन मूल नर आरु नारी धर्म रत सकल निगम प्रतिकूल रोश्यावर रामचंद्र की जय। गरुड़ गिरा सुन हर्ष उकागा बोले उमा परम अनुरागा धन धन तब मति उलगारी प्रश्न तुम्हारे मोही अति प्यारी सुनि सब प्रश्न सप्रेम सुहाई बहुत जन्म के सुज मोहि आई सब नित कथा कहु मैं गाई तात सुनो सादर मन लाई जब तब मख सम जब पित दाना विरत विवेक योग विज्ञाना सब कर फल रघुपति पद प्रेमा तहि बिनु को न पावै क्षेमा यही तन राम भगत मैं पाई ताते मोई ममता अधिकाई जे कर जे ते कछु करिजे स्वारत होई तही पर ममता कर सब कोई पन नगरी अभिनीति सुती समन सज्जन कही अति नीच उसने प्रीत करी अजानी निज पमीत पाठ कीर्त ते होई तही ते पाठम बल दुखिन कभी पा गई सब कोई परम कल बल बचन अधर अनुरारे दुई दुई दसन बिसत वर बारे ललित कपोल मनोहर नासा सकल सुखद शशिकर समहासा
नील कंज लोचन भव मोचन भ्राजत भारत नख गोरोचन विकट प्रकुट सम श्रवण सुहाये कुंचत कच मे चक छवि छाये पीत जीन जगुली तन सोई किल कर चितवन भावति मोई रूप रास नप जिर बिहारी नाचे निज प्रतिबिंब निहारी गोई सन करई विविध विध कीड़ा वर्णत मोई होती अति पीड़ा किलकत मोई धरन जब धावई चलत बाग तब धूप दिखावई सियावर रामचंद्र की जय आवत निकट हसई प्रभु भाजत रुदन कराई जाऊ समीप गहन पर भिर फिर चित पराई रागत सुशील लीला देख भयो मोहि मोहि कवन चरित करत प्रभु चिदानंद संदोह बुलो सियावर रामचंद्र की जय विगत प्रभु लीला सोई पुलकत भयो सही कहे सुंद सुनो रखत खग नायक रामचंद्र सेवक सुखदायक जब मंदिर सुंदर सर भाती खाचित खनक मन माना ना जाती बरन न जाई रुचि लगनाई जय खेले निज चारों भाई बाल विनोद करत रघुराई बिचरत रजिर जनन सुखदाई मर कत मधुल कले वर श्यामा अंग अंग पति छवि बहु कामा नौ राजू वरुण मेरु शरना पद पालु चिर नख सस दुखरना ललित अंत कुल साधिक चारी धूपुल चारु मधुर रचकारी चारु पुरठ मने रचित बनाई कठि दिन किन कल मुखर सुहाई रुष्यावर रामचंद्र की जय रेखा से सुंदर उदर नाभीर उचित गंभीर पुरे आयत भाजत विपति वाहन विभूषण की श्यावर रामचंद्र की जय यद्यपि प्रथम दुख पावही रोई बाल अधीर ब्याधि नाश हित जननी जनत न शोष सुपीर तिमि रघुपति निज दास कर हरहि मान हित लाग तुलसी दास ऐसे प्रभुई कहना भजौ भ्रम त्याग बोलो श्यावर रामचंद्र की जय राम कृपा पिन जलताई कहूँ खगे सुनो मन लाई जब जब राम मन जित तनु धरई भक्ति हे तुलीला बहु करई जब जब अवधपुरी मैं जाऊँ बाल चरित बिलोक हर साऊँ जन्म महोत्सव देख जाऊँ जन्म महोत्सव देख जाई बस पाच तय रहो लुवाई इष्ट देव मम बालक रामा शोभा बसुभ कोट सतकामा निज प्रभु बदन निहार निहारी लोचन सफल करउ अनुरगारी लघु बायस बपु धरि हरि संगा देखउ बाल चरित बहुरंगा रुष्यावर रामचंद्र की जय ललकाई जह तय भरई तय तय संग उड़ाओ जूठन पर ही अजिर मैं सो उठाई करी खाऊं एक बार अति सह सब चरित किए रघुवीर सुमिरत प्रभु लीला सोई पुलकत भयो सही रुष्यावर रामचंद्र की जय तुम सर्वज्ञतम पारा सुमत सुवीर सर आचारा ज्ञान विरत विज्ञान निवासा रघुनायक के तुम प्रिय दासा कारण कवन देहे पाई तात सकल मुहि केहु बुझाई रामचंद्र सर सुंदर स्वामी पायो का कहु न बिगामी नाथ सुना मैं अस से उपाही महाप्रल उदास तब नाही मुदा वचन नहीं ईश्वर कही सोई मोरे मन संशय रही जग अग जग जीव नाग कर नर देवा नाथ सकल जग काल कलेवा अंड कटाई अमित लय कारी सदा दुर्गे बल भारी तुम्हें न व्यापत काल अति काल कारण कवन मोहि सो कवन कृपाल ज्ञाने प्रभाव की जोग बल प्रभु प्रभु तब वास्तव में आए मोल मोह भ्रम भाग कारण कवन सो नाथ सब कहो सहित अनुराग बोलो सियावर रामचंद्र की जय अग्नि से रोक पाल जब काला अग्नि से भूतल भूमि विशाला सागर सरिसर विपिन पारा नाना भांति सहित विस्तारा सुन मुन सिद्ध नाग कर रखिंकर चारि प्रकार जीव सचराचर
सियावर रामचंद्र की जय। मैं पुनिया बदल हूँ कछु काला, देखू बाल विनोद रसाला। राम प्रसाद भगत पर पायो, पद पंजनी से आश्रम आयो। तब ते मोहन व्यापी माया, जब ते रघुनायक अपनाया। ये सब गुप्त चरित मैं गावा, हरि माया जिम मोहिन चावा। ये अनुभव कहूँ खरेसा, बिनु भजन न जाई कलेसा। राम कृपा बिन सुन खग राई, जान जाई राम प्रभु ताई। जाने बिन न होई पर प्रीति, बिनु परतीत होई नहीं प्रीति। प्रीति बिना नहीं भगत धराई, खगपति जल कैच के नाई। बोलो श्यावर राम चल की जय। बिनु बिनु गुरु होई की ज्ञान ज्ञान, ये होई विराग बिनु। गावई वेद पुराण सुख की लाई, हरि भगत बिनु। भू विश्राम की पांच तत सहज संतोष बिनु। चले की चल बिनु नाथ कोठी, जतन पची पची माई। बोलो श्यावर राम चल की जय। गुसल के बचन सुहाए, हर्षित खगपति पंख फुलाए। मैं नीर मन अति हरसाना, श्री रघुपति प्रताप ओढ़े आना। पाछिल मोह समुझ पछिताना, ब्रह्म अनादि मनुज करिमाना। पुनि पुनि काग चरण सिरु नावा, जानि राम सम प्रेम बढ़ावा। गुरु बिन भौरि तरे न कोई, जो बिरंच शंकर सब होई। संसय सर्प जैसे मोहिताता, दुखत लहर कृतक बहु भ्राता। तब स्वरूप गण लघुदायक, मोहि जायन सुखदायक। तब प्रसाद मम मोहि दसाना, राम रहस्य अनुपम जाना। ताई प्रसंस विविध विधि, शीर्ष नाई कर जोरी। वचन विनीत सप्रेम मधु, बोला गण मोरी। रघुआ अपने विवेक ते, बूझ स्वामी तोई। कृपा सिंधु सागर कहूँ, जान दास निज मोई। बोलो श्यावर रामचंद्र की जय। भ्रमत मोहि ब्रह्मांड अनेका, बीते मनु कल्प सटेका। फिरत फिरत निज आसन आयूं, तय पुन रही कछु काल गवायूं। निज प्रभु जन्म अवर सुधी पायूं, निर्भर प्रेम हर्ष उठ गायूं। देखूं जन्म महोत्सव जाई, जय बिज प्रथम का मैं गाई। राम उदर देखूं जग नाना, देखत बने न जाई बखाना। तय पुन देखूं राम सुजाना, माया पति कृपाल भगवाना। करो विचार बहोरे बहोरी, मोहि कलिल व्यापित मति मोरी। उभय धरी मैं सब देखा, भयउं प्रभुत मन मोहि विषेका। बोलो श्यावर रामचंद्र की जय। देख कृपाल विकल मोई, बिसे तब रघुवीर। बिस सही मुख बाहर, आयो सुन मति धीर। सोई लजकाई मोहि सन, कहन लगे पुनि राम। कोटिस भात समझायऊ, मन लयो विश्राम। बोलो श्यावर रामचंद्र की जय। कहो काल न व्यापहि तोई, सुमिर सुभजऊ निरंतर मोई। प्रभु वचना मृत सुनो न घाऊ, तन पुनि गत मन अति हरसाऊ। सो सुख जाने मन रुकाना, नहीं रसना पहि जाइ बखाना। प्रभु सो वा सुख जाननि नैना, कहि कि विसकैत नहीं कनि मैना। बहु बिन मोहि प्रबोधि सुख देई, लगे करन शिशु कौति कुतेई। सजल नयन कछु मुख करि रूखा, चितउ मातु लागी अति भूखा। देख मातुर आतुर उठ धाई, कह मधु बचन लिए उड़ लाई। बोल राख कराओ पै पाना, रघुपति चरित ललित गर लगाना। यही सुख लागी पुरारी, अशुभ वेश कृति शिव सुखद। अवधपुरी नर नारी तेई, सुख मऊ संत मगन। सोई सुख लवले सतिन, बारक सपने उलहू। तेने गयो खगेश, ब्रह्म सुखई सज्जन सुमति। बोलो श्यावर रामचंद्र की जय। ए ओ मस्त कई रघु कुल नायक, बोले बचन परम सुखदायक। सुनवाय समतय सहज सयाना, काहे न मांगे अस बद दाना। सब सुख खाने भगत तय मांगी, नहीं जग को तो ही सब बड़ भागी। जो
जो मुनि कोटि जतन दई रही जे जब जो ज्ञान रतन दई दीजो देख तोरी चतुराई मांगो भगत मोहि अति भाई सुन बिहंग प्रसाद अब मोरे सो शुभ गुण बस यही उड़े तोरे भगत ज्ञान भी ज्ञान भी रागा जो चरित्र विभागा जान अब तय सब ही कर भेदा मम प्रसाद नहीं साजन खेदा पुरुषयावर रामचंद्र की जय माया संभव ब्रह्म सब अब न व्यापही तो होई जाने से ब्रह्म दादी अज अगुन गुना कर मोई मोई भगत प्रिय संतत अस विचार सुन काग काय बचन मन मम पद कयो सुचन अनुराग पुरुषयावर रामचंद्र की जय एक पिता के विपुल कुमारा होई पृथक गुणशील अचारा को पंडित को तामस ज्ञाता को धनवंत सूर को दाता को सर्वज्ञ धर्मरथ कोई सब पर पितई प्रीत सम होई को प्रति भगत बचन मन का कर्मा सपने उजान न दूसरे धर्मा सो सुत प्रिय प्रित प्राण समाना जत पिशो सर भाषी अयाना जो परि मलिक माया भजे मोहि मन बचा रुकाया पुरुषयावर रामचंद्र की जय पुरुष नपुंसक नाइवा जीव चराचर कोई सर्व भाव भज कपट तजी मोहि परम प्रिय सोई सत्य कहो खग तो सुची सेवक मम प्रे प्राण प्रिय अस विचार भज मोई परिहर आस बहुत सब भगवान सत कोटि प्रसादा समझ कोटि सत सरिस कराला तीरथ अमित कोट सम पावन नाम खिले अग पूजन सामन हिमगिरि कोट अचल रघुवीरा सिंध कोट सत सम गंभीरा कामधेनु सत कोट समाना सकल काम दायक भगवाना सारद कोट अमित चतुराई बिन सत कोट से सुन पुनाई विष्णु कोट सम पालन करता रुद्र कोट सत सम सहन करता तनत कोट सत समंदन वाना माया कोट प्रमंच निधाना बारे घरन सत कोट ईसा ने मेरे प्रभु जगदीसा पुरुषयावर रामचंद्र की जय निरी उपम न उपमान राम समान रघुवन निगम कहे तिमि कोट सत खा गोट सम रवि कहत अति लघुता रहे यही भांति निज निज मत बिलास मुनि से हरि हे बखान ही प्रभु भाव गाह कर अति कृपाल स प्रेम सुन सुख मान ही राम अमित गुण सागर थाय न पावहि कोई संतन संजत के सुन सुनई तुम्हें सुनावहि होई भाव वस्त भगवान सुख निधान करुणा भवन तज मद ममता मद मान भजिय सदा सीताल चंद पुरुषयावर रामचंद्र की जय ज्ञान विवेक विरत विज्ञाना मुनि दुर्लभ गुण जय जग नाना आज जे सब संशय नाही मांगु तुझे भाव मन माही सुन प्रभु बचन अधिक अनुरागे मन अनुमान कहु तब लागे तुम कह देन सकल सुख सही भगत आपन देन न कही भगत हीन गुण सब सुख ऐसे लावन बिना बहु व्यंजन जैसे भजन हीन सुख कौने काजा अस विचार बहु बोले खग राजा जो प्रभु होई प्रसन्न बल देऊ मो पर करूं कृपा कि नेऊ मन भावत पर मागऊ स्वामी तुम्हें उदार उरंतर जामी पुरुषयावर रामचंद्र की जय अभिनय भगत विशुद्ध तब सुत पुराण लोगाओ यही खोजत योगी से मुनि प्रभु प्रसाद को उपाय भगत कल्प तरु प्रत हित कृपा सिंधु सुखधाम सोई निज भगत मोहि प्रभु दया कई राम पुरुषयावर रामचंद्र की जय अब सुन परम विमल मम बानी सत्य सुगम निगमा निज बखानी निज सिद्धांत सुनावहि तोही सुन मम धर सब तज गुज मोही मम माया संभव संसारा जीव चरा चर विविध प्रकारा सब मम प्रिय सब मम उपजाए सब ते अधिक मनुज मोहि भाए
तिन मैं दिज दिज मऊ बुसरत धारी तिन मऊ निगम जन्म अनुसारी तिन मैं बेप बिलत पुरी ज्ञानी ज्ञान होते यत पिए वे ज्ञानी तिने तिन ते पुन मोई प्रिय दिज दासा जई गति मोर न दूसरी आसा पुन पुन सत्य कहूँ पतई पाई मोई सेवक सम प्रिय को नाई भगत ही ने बिना चकिन को ही सब जीव सब प्रिय मोई सोई भगत वंत अति नीचे प्राणी मोई प्राण प्रिय सम बानी बोलो सियावर रामचंद्र की जय सुच सुचीन सेवक समथी प्रिय कहु काहि न लाग सुत पुराण कह नीत असी सावधान सुन काग बोलो सियावर रामचंद्र की जय इनी संतोष न काम साई काम छत सुख सपन नाई राम भजन बिनु मिटे न की कामा थल भीन तरु कहो की जामा बिनु में ज्ञान की क्षमता आई को अवकाश किन बिनु पाई श्रद्धा बिना धर्म नहीं होई बिनु मई गंद की पावई कोई बिनु तप तेज की कर विस्तारा जल बिनु रस की होई संसारा शेर की मिले बनु बेपुर सौकाई जिब बिन तेज रूप गोसाई निज सुख बिनु मन होई कि थीरा परस की होई बीन समीरा कौन सिद्ध की बिनु विश्वासा बिनु हरि भजन न भय नासा रोसिया में रामचंद्र की जय बिनु विश्वास भवत नहीं तई बिनु दबई न राम राम कृपा बिनु सपने जीव न ले विश्राम अस विचारे मत धीर तजी कुतर्क संशय सकल भजन राम रघुवीर कमना कर सुंदर सुखद रोसियावर रामचंद्र की जय मन आनंद खगराया रघुपत प्रेरित व्यापी माया सो माया ना दुखत मोहि काही आन जीव रोशन सत नाही नाथी आ कारण आना सुनो सुनो सावधान हरि जाना ज्ञान अखंड एक सीतावर माया वस जीव सचराचर जो सब के रहे ज्ञान एक रस ईश्वर जी वही भेद कहूँ कस माया वस्त जीव अभिमानी इस बस माया गुण खानी वर वस जीव सब बस भगवंता जीव नेक एक श्रीकंता सुधा वेद यद्यपि कस माया बिनु जाय न कोटि उपाया श्यावर रामचंद्र की जय रामचंद्र के भजन बिनु जो छय पद निर्वाण ज्ञानवंत अपि सोनर पशु बिनु भी पूछ विशान राका पति भोड़ सोड़स वही सागर समुदाय सकल की नहीं तो लाई बिनु रवि गति राति न जाय बोलो श्यावर रामचंद्र की जय निज मति सुरेशनाथ में गाई प्रभु प्रताप महिमा खगराई कहो न कछु करी जुगति बिसेखी ये सब मैं निज नैन नि देखी महिमा नाम रूप गुन गाता सकल अमित अनंत रघुनाता निज मति सुनी हरि गुन गावही निगम शेष से पार न पावही तुम्हें आज शिखर मसक पर्यंता नहीं उड़ाई नहीं पावई अंता जिमी रघुपति महिमा गाता कहो कोई पाओ कि था राम काज सत कोटि सुभगतन दुर्गा कोटि अमित हरि मर्दन सकल कोटि सत सजे से बिलासा नभ सत कोटि अमित ओकासा बोलो सियावर रामचंद्र की जय महत कोटि सत विपुल बल नभि सत कोटि प्रकाश शशि सत कोटि सुन सुशीतल सम सकल भवत्रास आदि कोटि सत सजे से अति दुस्तर दुर्ग दुरंत धूम केतु सत कोट समुराधर से भगवंत बोलो सियावर रामचंद्र की जय देख चरित ये सो प्रभुताई समझ दे दशा बिसराई धन पय मुखलाओ नवाता त्राई त्राई आरस जन त्राता प्रेमा कुल प्रभु मोहि बिलोकी निज माया प्रभु तात बरोकी कल सरोज प्रभु मम से धरऊ दीन जयाज सकल दुख हरऊ कीन राम मोहि बिकट भयं विमोहा सेवक सुखद कृपा संधोवा रहुता प्रथम विचार विचारी मन मय होई है से अति भारी भगत पक्षित लताज प्रभु कह देखी उपजी मन बहुर प्रेत विषेखी सजे नयन पुर गीत गल जोरी कीन हो गोविंद विनय बहोरी
मातृ श्यावर रामचंद्र की जय। सुनी सब प्रेम मम वाणी देखी दीन निज दास, वचन सुखद गंभीर मधु बोले रमा निवास। काक भूषण मागुवर अति प्रसन्न मोहि जानी, अनिमाजिक कसिधि अपराधी मोहि मुक्षत कल गुरु सुख खानी। गुरु श्यावर रामचंद्र की जय। आये सही हरि बिनु भजन खगेसा, मिटे न जीवन के कलेसा। हरि सेव कही न व्याप अभिद्या, प्रभु प्रेरित व्याप नहीं विद्या। ताते नाश न हो दास कर भेष भगत वाली वे अंगन। घंते चकित राम मोहि देखा, विशेषो सुन चरित विशेखा। तई कौतिक कर मरमुन काहू, जाना न माचु पिकाऊ। जानु पाए धाए मोहि धरना, श्यामल गात अरुण कर चरना। तब मैं भागी चलूं एकारी, राम गहन कहू भुजा पसारी। जिम जिम दूर उड़ाई अकाशा, तय भुज हरि देखो निज पासा। प्रभु श्यावर रामचंद्र की जय। ब्रह्म लोग लगी पग है उनमें, चितव पाछ उड़ाहत। युग अंगुल कर बीच सब, राम भुज मोहितात। सत्तावरण भेद करी, जहाँ लगे गति मोरी। जहूँ तहाँ प्रभु भुज न रखी, व्याकुल भय बहोर। प्रभु श्यावर रामचंद्र की जय। देखऊ बहु ब्रह्मा ने निकाया, अति विचित तय लोक अनेका। कोटि चतुरानन गौरी सा, जो नहीं देखा नहीं सुना। जो मन हो न समाई, सो सब अद्भुत देखऊ। बरन कवन बिद जाय, एक एक ब्रह्मांड मऊ। रहू बरस सचेत, एहि बिधि देखत फिरऊ मैं। अंध कटाई अनेक, गुरु श्यावर रामचंद्र की जय। लोक लोक प्रति भिन्न बिधाता, भिन्न विष्णु शिव मनु त्रिदाता। धर गंधर्व भूत ताला, किन्नर निश्चित पशु खत ब्याला। देव धनुज नाना जाती, सकल जीव तया नहीं भाती। मई सति सागर सरगिर नागर, सब प्रपंच तया नहीं जाना। अंध कोष प्रति प्रति निज रूपा, देखू दिन से अनेक अनूपा। अवधपुरी प्रति भुवन निहारी, सरजू भिन्न भिन्न नर नारी। दशरथ कौशल्या सुन चाहता, विपद रूप बढ़ता जी के भ्राता। प्रति अबंबा ने राम अवतारा, देखो बाल विनोद अपारा। प्रभु श्यावर रामचंद्र की जय। भिन्न भिन्न मैं दीख सबु, अत विचित हरि जान। अग्नित भुवन भिरहु प्रभु, रावण देखहु आन। सोई से सुपन सोई शोभा, सोई कृपाल रघुवीर। भुवन भुवन देखत फिरहु, प्रेरित मोर समीर। राम राम, जय श्री सीताराम। आप सभी को हमारा सादर प्रणाम। और हम हैं बाल हनुमान रामायण मंडली, यहाँ गवर्नमेंट पतों को नावुआ पीजी के। और ये जो मंडली है, ये बच्चों से आरंभ हुई है। जितने बच्चे अभी यहाँ पे बैठे हुए हैं, ये बहुत छोटे थे 2009 में, तो बच्चों की मंडली हुई, इसलिए इसका नाम बाल हनुमान रामायण मंडली पड़ा। और अब ये लोग 11 साल बाद युवा हो चुके हैं, लेकिन फिर भी अभी ये मंडली जो है वो चल रहा है। हर मंगलवार को श्री रामचरितमानस रामायण का जो पाठ है यहाँ पे नियमित रूप से होता है। और इसका जो मुख्य उद्देश्य रहा है मंडली का, कि बच्चों में, युवाओं में हमारे जो श्री रामचरितमानस है, इसकी जो शिक्षा है, इसका जो ज्ञान है, वो उनको प्राप्त हो और वे अपने धर्म संस्कृति के विषय में जाने और इसका प्रचार प्रसार करें, इस पर गर्व करें। तो ये सनातन हिंदू धर्म के लिए रामचरितमानस जो तुलसीदास जी का रामायण है, वो बहुत ही एक बहुमूल्य रत्न है। इसको, ये हम सबकी धरोहर है। हम सबको इसका बहुत सम्मान करना चाहिए, इसका जो पाठ है वो करना चाहिए, और इसका जो शिक्षा है, इसकी शिक्षा को ग्रहण करना चाहिए। Oh,
अर्थ संगानाम रसानाम छंद सामपि मंगलानाम च कर्तारो वंदे वाणी विनायको भवानी शंकरो वंदे श्रद्धा विश्वास रूपिणो याभ्यां विना न पश्यन्ति सिद्धः स्वान्तस्तमीश्वरं वंदे बोधमयं नित्यं गुरुं शंकररूपिणं यमाश्रितो हि वक्रोऽपि चंद्र सर्वत्र वन्दते सीताराम गुणग्राम पुण्यारण्य विहारिणो वंदे विशुद्ध विज्ञानो कविश्वर कपीश्वरो उद्भव स्थिति संहार कारिणीं क्लेशहारिणीं सर्वश्रेयस्करीं सीतां नतोऽहं राम वल्लभां यन्मायावशवर्ती विश्वमखिलं ब्रह्मति देवासुरा यत्सत्वाद विषैव भाति सकलं रजो यथा हेर्ब्रह्मः यत्पादप्लवमेकमेव हि भवां बोधे स्थितिर्षावतां वन्देऽहं तमशेषकारणपरं रामाख्यमीशं हरिम्। आज का हमारा जो श्री रामचरितमानस का पाठ है वो उत्तरकांड दोहा नंबर 95 के बाद वाले चौपाई से आरंभ होता है। स्वार्थ साच जीव गौए Ah.
चरित्र कर सुगता
तपसी धनवंत दरिद्र गृह कलि कौतुक तात न जात कही कुलवंती न करहि नारी सति गृह आनहि चेरि निबेरि गति सुनु मानहि मातु पिता तबलो अबलानन दीख नहि जबलो सुर सारी पियारी लगी जब तेरे पुरूप कुटुंब भय जबते निप पाप परायण धर्म नहीं करी दंड विडंब प्रजाति नहीं धनवंत कुलीन मलीन अभी द्विज चिन्ह जने उघार तपी नहीं मान पुराण न वेद नहीं जो हरि सेवक संत सही कलिसो कवि वृंद उदार दुनी न सुनी गुण दोष कव्रात न कोपि गुनी कलि बार ही बार दुकाल परे बिनु अन्न दुखी सब लोग मरे सुनु खगेश कलि कपट हटा सब प्रवेश भूषण भुरी शुदा धन ही न दुखी ममता बहुदा सुख चाहि मूढ़ न धर्म रता मति थोरी कठोर न कोमलता नर पीड़ित रोग न भोग कही अभिमान विरोध अकार नहीं लघु जीवन संभुत पंचदशा कलपाद नासुन गुमानुसा कलिकाल विहाल किए मनुजा नहीं मानत को अनुजा तनुजा नहीं तोष विचार न शीतलता सब जाति कुजाति भये मगता ईर्षापुर चाचर लोलुपता भरी पूरी रही समता विगता सब लोग वियोग विसोग है वरना शर्म धर्म चार गए दम दान दया नहीं जान पही जड़ता पर बंचन ताति गनी तनु पोषक नारी नरा सगरे पर निंदक जे जग मोह भगरे सुनु ब्यालारी काल करी हरी नाम से पावही लोग सिया भर राम
मत जुग सब जोगी विज्ञानी करी हरि ध्यान धरि भव प्राणी त्रेता विविध जाग नर करि प्रभु समर विकर्म भव धरि द्वापर करि रघुपति पद पूजा नर भव धरि Yeah.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
हाहाकार की ढगुर दारुण धुनि शिव सा
Bye.
धर्म की दया सरित हरि जाना।
Hare
भगति जानी परिहरहि केवल ज्ञान हे दुष्म करहि जे जड़ काम दीनु गृह त्यागी हो जत आगु पिरहि भय लागी सुनु खगेश हरि भगति विहाई जे सुख दाई आन उपाय से सट महासिंधु बिनु चरहि पैरी पार चारही जड़ करही सुनी बुदुन्नी के वचन भवानी बोले गरुड़ हर शिवदुवानी तव प्रसाद प्रभु मम उरगाही संशय दोष मोह भ्रम नाही सुन पुनीत राम गुण गाम सुमहरि पार हे Yeah.
जीव भय संसार
रामस्मि इति वृत्ति अखंडा दीप शिखा सुहि परम प्रचंड आत्म अनुभव सुख सुखास सब भव गूढ़ भेद भ्रमनास सकल अविद्या कर परिवार मोह आदि तम मितहि अपार सब सुहि गोधि पाहि जय हनुमान ज्ञान
Thank you.
Bye.
जीव जग रोगी शोक हर्ष भय प्रीति वियोगी मानस रोग कछु कमय जाए अहि तब कैल विरल न पाए जाने जी जहि कछु पापी नाश न पावहि जन परितापी विषय Thank you.
साधन समुदाय योग भी
जहाँ लगी सारा सुपुनीत रघुवीर परायण जय नर उपज विनीत सियावर रामचंद्र की जय। अमति अनुरूप कथा मैं भाषी जाद्यपि प्रथम गुप्त कर भाव सहित सोया कथा
करभुषवन पुट पान सियावर रामचंद्र की जय। अय राम कथा गिरिजा मैं भरणी पाहि न केहि गति पतित पावन राम।
राजु सुनु सट मना गणिका जामिल व्याद गीत गजादि कर तारे घना आभीर जमन किया तकस स्वपचारी अति अधरूप जे कहि नाम बालक ते पावन होइ राम नमामि ते रघुवंश भूषण चरित यह नर कहि सुनहि जे गावहि कलिमल मनोमल धोइ बिनु शम राम धाम सितावहि सक पंच चौपाई मनोहर जानि जो नर उर धरे दारुण अविद्या पंच जनित विकार श्री रघुवीर हरे सुंदर सुजान कृपा निदान अनाथ पर कर प्रीति जो सो एक राम अकाम हित निर्वाण प्रद समान गो जाति कृपा रवले सते मति मंद तुलसी दास हो पायो परम विश्राम राम समान प्रभु नाही कहू मोसम दीन न दीन हिता तुम समान प्रभुना कृतं सुकविनां श्रीशम्भुनां दुर्गमं श्रीमद्रामपदाब्ज भक्तिमनिशं प्राप्त्यैतु रामायणं मत्वा तद्रघुनाथ नाम निरतं स्वान्थस्थमान् शान्तये भाषाबद्धमिदं चकार तुलसी दासस्तदा मानसं पुण्यं पापहरं सदा शिवकरं विज्ञान भक्ति प्रदं माया मोहमलं मलापहं सुविमलं प्रेमाम्बुपुरं शुभं श्रीमद्रामचरण रामचरित्रमानसमिदं भक्त्या वहगाहन्ति ये ते संसार पतंग घोर किरणै दध्यन्ति नो मानवः इति श्रीमद्रामचरितमानसे सकलकलिकलुष विध्वंसे सप्तः सोपानः समाप्तः ॐ शान्ति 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 करो मिलके सकल नारी रामायण माँ की आरती हो मैया हम सब उतारे तेरी आरती I'm
और मेरी कर।